जी नाज़रीन, इसकी टाइमिंग चेन जो है वो आवाज़ कर रही थी, तो वो हम टाइमिंग चेन इसकी चेंज करने लगे हैं। इसकी केम चेन गेट पूरी चेंज करेंगे इसकी। ये जी इसकी चेन हम चेंज करेंगे इसको। आपने वीडियो के एंड तक रहना है, वॉच करना है, लाइक करना है, लोगों में शेयर भी करना है। ये नाज़रीन, हम टाइमिंग चेन की जो अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये ब्रांड न्यू चेन हमने डालनी है। आपने वीडियो के एंड तक रहना है, वॉच करना है और हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करना है। होंडा सिटी 70 2013-14 मॉडल है। इसकी टाइमिंग चेन आवाज़ कर गई थी, वो हम चेंज कर रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में हम काम करेंगे। ये जी नाज़रीन, इसका हम चैन एडजस्टर भी डालेंगे। आपने वीडियो को एंड तक देखना है, लाइक करना है, हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करना है। AR क्रिएशन। इसको पहले हम लुब्रिकेंट करेंगे ऑयल से। तक गया एडजस्टर हमने डाल दिया। ये देखिए, करेंगे आपका क्या हाल है। ये हम चैन का बड़ा रोला डाल रहे हैं। ये देखिए, इसके अंदर ये नट होता है इसका। ये हम इधर काबला लगाएंगे ताकि चैन जो है आपस में मिले ना। काबला लगा के तो इन दोनों चैन के दरमियान स्पेस रख के तो फिर लगाएंगे काबला। दस नंबर का काबला लगा दिया हमने, काबली काबला लगाया है। चैन का छोटा रोला लगाएंगे।